ये MI12 5G है, मैंने ऑन करा है। ट्रैक बनाए थे इसका देखा तो कनेक्टर भी जला पड़ा है। अब वो कनेक्टर चेंज करते हैं कैमरे का। आप देख सकते हैं मैंने कनेक्टर साफ तरीके से उतार लिया। अब न्यू कनेक्टर लगाएंगे, आपको न्यू कनेक्टर चेंज करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं आप, मैंने कनेक्टर लगा लिया बहुत आसान तरीके से। थैंक यू फॉर वॉचिंग।